चढ़ाई है। साइकिल चढ़ाना ऊपर तक बहुत मुश्किल हो रहा है, मुझे थकान हो रही है, बट मैं ऊपर जाके रहूँगा। हेलो एवरीवन, द लोन वुल्फ की एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग 30 किलोमीटर्स कवर करने वाले हैं। अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करते हो तो आप समझ ही गए होंगे कि मैं कौन से लोकेशन पर जा रहा हूँ, बट प्लान्स में थोड़ा सा चेंज कर दिया है मैंने। फिलहाल बिना टाइम वेस्ट किए मैं हमारी वीडियो को शुरू करता हूँ। आप वीडियो एंजॉय कीजिए, पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और अगर अच्छा लगे तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा। पिछली वीडियो को आप लोगों ने काफ़ी अच्छा रिस्पांस दिया, बहुत अच्छा रिस्पांस मिला। 3 दिन के अंदर 1K प्लस व्यूज़ आ गए थे उसके ऊपर। उसके लिए मैं आपको दिल से थैंक यू कहना चाहता हूँ। थैंक यू वेरी मच गाइस। सब्सक्राइबर्स भी बहुत अच्छे खासे गेन हुए। अभी हम लोगों की जो फैमिली है, लोन वुल्फ फैमिली, 83 सब्सक्राइबर्स तक पहुँच चुकी है। मैं देख रहा हूँ कि लोग वीडियोस तो देख रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे। मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ आप तक तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिएगा। तो गाइज़ मैंने ऑलमोस्ट 13 किलोमीटर्स का डिस्टेंस कवर कर लिया है। अभी और दूर जाना है मुझे। और अगर आपने यहाँ तक की जर्नी देख ली है तो आगे की भी जर्नी भी बिना स्किप किए देख लीजिएगा। और मुझे एक बात कहनी थी कि अगर आप लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल कर रहे हो तो जैसा कि अभी मैंने 13 किलोमीटर्स का डिस्टेंस कवर कर लिया है, तो मैं ये कहना चाहूँगा कि एक थोड़े लंबे डिस्टेंस के बाद रिकमेंडेड है कि आप थोड़ा बॉडी को स्ट्रेच कर लें और थोड़ी देर के बाद, थोड़ी डिस्टेंस कवर करने के बाद आप ब्रेक ज़रूर लें ताकि आपके बॉडी को प्रेशर ना हो। Uh, 20 किलोमीटर्स राइड के बाद एक ब्रेक तो बनता है, तो कंटिन्यूस राइड कर रहा हूँ बिना ब्रेक लिए। 13 किलोमीटर्स के बाद मैंने ब्रेक लिया था और मैंने ब्रेकफास्ट भी थोड़ा ही किया था। सोचा कि ऑन द वे ले लूँगा, ऑन द वे कुछ खा लूँगा। साथ में ब्रेकफास्ट भी लिया था लेकिन वो घर में ही भूलाया मैं। तो अभी भूख तो बहुत ज़्यादा लग रही है, कुछ खाना ज़रूर पड़ेगा अभी मुझे, तो मैं एक छोटा सा ब्रेक ले रहा हूँ। ये रोड देख रहे हो आप लोग, ये पूरा चढ़ाई है। इतना चढ़ाते चढ़ाते तो बहुत ज़्यादा थक जाऊंगा। मैंने कहा था कि 20 किलोमीटर्स के बाद ब्रेक लूँगा, बट ब्रेक ले नहीं पाया। सोचा थोड़ा और आगे जाने के बाद ब्रेक ले लूँगा। इतनी चढ़ाई चढ़ने के बाद गई, ब्रेक लेने के अलावा दूसरा कोई और ऑप्शन नहीं है। ब्रेक लेना ही पड़ेगा मुझे अभी। गाइस अच्छा हुआ कि मैंने ब्रेक नहीं लिया अभी तक, वरना ये नज़ारा मिस कर देता मैं, बैठ के सुकून वाला नज़ारा मिस कर देता मैं।
गाइस मैं 22 किलोमीटर्स का डिस्टेंस मैंने कवर कर लिया है और 20 किलोमीटर्स के बाद मुझे ब्रेक लेना था, बट मैंने लिया नहीं, मैं ऐसे ही चलता रहा। तो एक चढ़ाई थी, आप लोगों ने देखा भी कि मैं थक गया, बहुत ज़्यादा थक गया था, फिर भी मैं चलता रहा ब्रेक बिना लिए। फिर ऑलमोस्ट 21.5 किलोमीटर्स चलने के बाद पता चला कि मुझे रास्ता समझ में नहीं आ रहा है गूगल मैप्स में देखने के बाद भी, और यहाँ पे मेरा नेटवर्क जो है वो भी सही से नहीं आ रहा था। तो मैंने लोकल्स को पूछा, लोकल्स ने अच्छा सही रास्ता बताया मुझे। फिर भूख भी बहुत ज़्यादा लगी थी, इतनी एक्साइटमेंट में वीडियो शूट करना था, तो मैं एक्साइटमेंट में जो लंच लेके आया था, खाने के लिए लेके आया था, वो घर पे ही भुलाया। तो रास्ते में पता चला, और तब तक मैं ऑलमोस्ट हाफ से ज़्यादा मैंने डिस्टेंस कवर कर लिया था, तो वापस जाने का कोई चांस नहीं था। मैंने बस फॉरवर्ड देखा और आगे चलता रहा। अभी मैंने दुकान से चिक्की उठा ली नहीं, ख़रीद के ले ली। तो अभी चिक्की खा रहा हूँ। ये जो पहाड़ दिख रहे हैं ना आप पीछे, क्लियर नहीं दिख रहा है, लेकिन वो ही येल्लूरगढ़ फोर्ट है। अभी लोकल्स के हिसाब से वो 5 किलोमीटर है, 5-6 किलोमीटर है, लेकिन गूगल मैप्स दिखा रहा है कि 10 किलोमीटर है। बट 10 हो या 5 हो, मुझे ट्रैवल तो करना है। आपने जर्नी यहाँ तक देख ली है, तो बिना स्किप किए आगे की जर्नी भी देख लीजिएगा। आपको ये पहाड़ दिखाई दे रहा है, थोड़ा दूर है मैं जानता हूँ, थोड़ा नहीं, बहुत ज़्यादा दूर है, बट मुझे मेरी मंजिल दिखाई दे रही है गाइस। गाइस जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैंने ऑलमोस्ट 26 किलोमीटर्स कवर कर लिया है। जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा है कि मैंने 26 किलोमीटर्स कवर कर लिया है, उसका स्क्रीनशॉट आपको दिख रहा है। बारिश ज़ोर में आ रही है, बहुत ज़ोर में आ रही है बारिश, तो इसलिए मैं थोड़ा एक आसरे के नीचे रुका हूँ। गाइस आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा है, क्योंकि बहुत मेहनत कर रहा हूँ मैं हमारे डेस्टिनेशन को पहुँचने के लिए। इतनी मेहनत के ऊपर एक लाइक तो बनता है गाइस, और एक सब्सक्राइब तो बनता है। प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अपने चाहने वालों को फॉरवर्ड कीजिए। गूगल मैप्स के हिसाब से अभी मुझे 4.9 किलोमीटर्स जाना है, पता नहीं कैसे कंप्लीट होगा। ये दूसरा फ़ोन ऑलमोस्ट डेड होने वाला है। जिस फ़ोन से रिकॉर्ड कर रहा हूँ उसमें बैटरी है, अच्छी खासी बैटरी है, चल जाएगा। आई होप कि ये भी चल जाए वहाँ जाने तक। बारिश ज़ोर में आ रही है, मैं भीग रहा हूँ। गाइस आप देख सकते हो कि मैं येल्लूरगढ़ फोर्ट के कितना करीब हूँ, ऑलमोस्ट पहुँच ही गया हूँ बस। और यहाँ से आप नज़ारा देख लीजिएगा, ये कितना प्यारा लगता है नज़ारा, बहुत खूबसूरत लगता है। हाँ बट धूप कभी कभी रहती है यहाँ पे। गाइस मैं ऑलमोस्ट 98% तक पहुँच गया हूँ, थोड़ा सा बाकी है, बस थोड़ा सा, अराउंड 800 मीटर्स या फिर 1 किलोमीटर के आसपास डिस्टेंस बाकी है। चढ़ाई है, साइकिल चढ़ाना ऊपर तक बहुत मुश्किल हो रहा है, मुझे थकान हो रही है, बट मैं ऊपर जाके रहूँगा। गाइस मैं पहुंच ही गया हूं, थोड़ा सा चलना बाकी है। मैंने कहा था ना गाइस कि मैं पहुंच के रहूँगा। बाइसिकल पे पहुंच गया हूं मैं, गाड़ी पे पहुंचना अलग बात है, बाइसिकल पे बहुत मेहनत लगी है गाइस। जो भी बातें हैं अंदर चल के करेंगे गाइस, मैं आपको पूरा फोर्ट दिखाता हूं। आप सॉरी थक गया हूं गाइस।
गाइज़ ऑलमोस्ट 32 किलोमीटर्स बाइसिकल चलाने के बाद, बहुत मेहनत करने के बाद मैं यहाँ तक पहुँच गया हूँ। यहाँ आने में बहुत मुश्किल हुई, बहुत प्रॉब्लम हुई गाइज़। ये जगह साइकिल पे आने के लिए रिकमेंडेड बिल्कुल भी नहीं है। आप बिल्कुल भी मत आइएगा साइकिल लेके। मैं बस चैनल है मेरा, तो मुझे आपको दिखाना है कि साइकिल पे भी हो सकता है, इसलिए मैं यहाँ तक आया हूँ। आप बिल्कुल भी मत आइएगा। आप अगर आपके पास गाड़ी है, कार है, तो आप उससे आइएगा, बेटर रहेगा। यहाँ तक आने में बहुत मेहनत लगी गाइज़। और ब्रेकफास्ट तो घर से खा के निकला था, लेकिन जो टिफ़िन रास्ते में खाने के लिए था वो तो घर पे ही भूला है। फिर 9-10 किलोमीटर आने के बाद पता चला कि घर पे ही भूला हूँ। माँ ने कॉल किया, तो वापस जाने से तो रहा, तो ऐसे ही चलता रहा। 20 किलोमीटर्स मैंने कवर कर लिया इसी तरह। फिर भूख तो बहुत लगी थी और थक भी गया था, लेकिन ब्रेक लिया नहीं 20 किलोमीटर्स के बाद। और 22 किलोमीटर्स के बाद शायद मैंने ब्रेक लिया। वहाँ तक पहुँचने में लोकलाइट्स ने मेरी मदद की कि जो रास्ता सही है वो रास्ता उन लोगों ने जो मुझे बताया। जो मेरा सफ़र था यहीं तक था। इसके बाद अभी ऑलमोस्ट मेरा दूसरा फ़ोन भी डेड होने वाला है, तो मैं फ़ोन स्विच ऑफ करके और एक सही जगह पे जाके कुछ खा लेता हूँ। पहले भूख बहुत ज़ोर की लगी है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में गाइस, तब तक सेफ़ रहिएगा, अपना ख्याल रखिएगा।